सविता जी, आपका कॉल का घंटी बहुत देर से बज रहा है। सविता जी, आप जल्दी कॉल उठा लीजिए प्लीज। सविता जी, आपका कॉल बहुत देर से बज रहा है, आप जल्दी कॉल उठा लीजिए। सविता जी, आपका कॉल का घंटी बहुत देर से बज रहा है, किसी ने अर्जेंट से आपको कॉल किया है। सविता जी, आप जल्दी कॉल उठा लीजिए प्लीज। सविता जी, आप क्यों नहीं उठा रहे हैं? आपका कॉल का घंटी बहुत देर से बज रहा है, आप जल्दी कॉल उठा लीजिए। सविता जी, आपका कॉल का घंटी बहुत देर से बज रहा है, प्लीज सविता जी जल्दी ही कॉल उठा लीजिए, आपको कॉल कट जाएगा। अर्जेंट किसी बात होगा। सविता जी, आप जल्दी ही कॉल उठा लीजिए।